कैसे आप सब लोग, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। आज मैंने करा है भाई ट्रक ट्रांसपोर्टर भाई। और भाई आज मतलब इसमें भाई गाड़ियाँ वाली ट्रांसपोर्ट होती है भाई, आई थिंक। चलो भाई अभी स्टार्ट तो करिए, चलो चलते हैं। लेकिन भाई ये एरो ना तो देखो थोड़ा सा इधर को बन के आ रहा है, तो इधर को मुड़ना होगा भाई। ये तो भाई अच्छा गेम है भाई, बढ़िया गेम है भाई। भाई कॉइन कलेक्ट करते हैं अपने, इधर को मुड़ना है भाई क्या। चलो भाई बैग में आ जाओ भाई। ठुका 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 भाई, बच गया भाई। इसमें भाई कैमरा नहीं है, लेकिन भाई इसमें ये बात अच्छी है कि ओ भाई वही वाला एक्सीडेंट हो गया जो पहाड़ी गेट पे हुआ था भाई इसमें तो। भाई हमें पीछे कोई मुड़ना है यार, कितनी बार मैं भूल जा रहा हूँ यार। ये तो भाई इधर को एरो दिखा रहा है यार भाई, इसका एरो तो भाई बिल्कुल ही कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अच्छा इधर को मुड़ना है मुझे भाई। अगर मैं इधर को मुड़ भी गया तब भी ये एरो इधर को दिखा रहा है। मैं इस पर चढ़ जाऊँ। ओ भाई ट्रक भाई, भाई इधर पॉइंट होना है क्या इधर। भाई एरो बनेगा आते रहे भाई, मुझे किस बात की टेंशन है यार। इधर पार्क होना है भाई मुझे। ओ भाई पार्क हो गया भाई मैं इधर। ओके भाई जीत गए भाई हम। भाई पैसा आ रहा है क्या अकाउंट में। चलो भाई नेक्स्ट पे देखते हैं भाई कैसा है। बढ़िया है भाई गेम तो अच्छा खासा बढ़िया भाई। कौन सी कार भाई, कनस्तर भाई मुझे अच्छी नहीं लगती भाई। ये वैगनर भाई क्यों दे देते हैं भाई। ओ लेकिन भाई इसको मॉडिफाई कितना करा है भाई, देखो भाई क्या तगड़ी लग रही है भाई। ओ भाई ट्रक करना जाना है भाई। ये भाई ये काम मुझे बहुत बढ़िया लगता है भाई, ट्रांसपोर्ट का भाई। भाई चलो भाई बस इतना सा काम था। अच्छा ड्राइव ट्रक टू ट्रांसपोर्ट द कार टू अदर लोकेशन। ओके इसको इसकी लोकेशन पे पहुंचाना है हमें। इस कनस्तर को तो मैं रास्ते में फेंक दूंगा। अच्छा बस उधर पहुंचाना है, इतना सा काम, इतना सा काम तो कोई भी कर देगा भाई। देखो यार अच्छा भाई अभी हमें इसको नीचे भी उतारना है। अब भाई एक सेकंड रुको यार, भाई थर्मल लेना है काफी वाला, इसलिए मैंने चढ़ाई थी गाड़ी। चलो भाई बैठ में चलो। ओ भाई आवाज़ तो देखो भाई कनस्तर की अपने भाई। देखो नहीं कनस्तर मतलब भाई वैगनार को कौन कौन पसंद करता है। वाह वाह वाह। चलो चलो गेम तो एक नंबर का गेम है भाई, इंडियन गेम भाई। इसमें तो गेम तो भाई भाई होम पे चलते हैं। ओके ये है अपना ट्रक भाई, क्या तगड़ा है भाई। वही इसमें गैराज भी भाई, गैराज में भाई ये सारे अनलॉक होंगे ना भाई। ओ भाई ये तो भाई कलर पे आ गया, कलर है ये तो भाई। गाड़ियों का ट्रक ट्रांसपोर्ट है वो इधर से है ना। इसको बाय नहीं कर सकते यार हम। ये हम यहाँ पर क्या है भाई ट्रक, और थोड़ा सा बैग जाते भाई। इधर क्या है गेम। अब भाई गेम में गया यार इधर। अब काय की लोडिंग हो रही है भाई, लोडिंग। अब भाई ऐड आ गया भाई, लेकिन मैंने तो नेट बंद रखा था ना भाई। नेट बनेगा फिर भी ऐड आ रही है। हैप्पी न्यू ईयर 2026 के। अच्छा भाई
ये क्या है भाई? ओ भाई मोस्टर ट्रक बाय। भाई इसको बाय नहीं करना भाई अभी हमें। इसमें क्या है भाई? ये भी नहीं कर सकते भाई अभी हम। शॉप पे ही चलते हैं। नहीं भाई अभी कुछ नहीं चाहिए भाई। ये भी नहीं चाहिए। और भाई इसमें क्या है ये? रिमूव एट एग्जिट का ये है ऑप्शन। चलो भाई अगर आप लोगों को भाई वीडियो पसंद आए तो भाई वीडियो को लाइक कर देना, भाई चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तब तक के लिए बाय।